साला तेरी वजह से हुआ है सब। ढूंढ रखा आसमान, बच्चा है वो, अब तेरी हेल्प ही कर रहा था यार। मैंने मांगी थी, कैसे किया? खुद तो कुछ कर नहीं पाया अपनी लाइफ में। हाँ चला मुझे नीचे घसीटने, चूतिया साला। जब तक मेरे तरीके से तेरा काम चल रहा था सब सही था। सही बोला ये मुंह में चूतिया है क्यों? क्योंकि मैं दिल से सोचता है, अब दिमाग से सोचा।